किसान कबूतर के अंडों से बर्गर बनाकर खा जाता है, लेकिन किसान का पेट फिर भी नहीं भरता। तब वह तोते से खाने के लिए कुछ मांगता है। डर के मारे तोता इधर उधर से गुलाब जामुन की एक टोकरी चुरा लाता है। किसान मजे से रसगुल्ले खा लेता है और उसका पेट भर जाता है। कुछ देर बाद किसान के पेट में तेज दर्द होने लगता है। गुस्से में आकर किसान तोते को मारता है और घर से बाहर निकाल देता है। तोता बहुत दुखी होकर रोने लगता है।